सोचते हो, जानवरों को जानते हो। ये फैक्ट्स आपको हैरान कर देंगे। ऑक्टोपस के 3 दिल और नीला खून होता है। एक दिल तब रुक जाता है जब वे तैरते हैं। हाथी, माफ कीजिएगा, लेकिन वो कूद नहीं सकते। सी ऑटर सोते समय हाथ पकड़ते हैं ताकि वे तैर कर दूर न चले जाएं। वॉम्बैट का मल क्यूब जैसा होता है। हाँ, छोटे छोटे घनाकार टुकड़े। और कौवे बहुत होशियार होते हैं। वे औजार इस्तेमाल करते हैं, चेहरों को याद रखते हैं और शिकायत रखते हैं। प्रकृति एक अद्भुत सफर है।